गाइस वेलकम यू ऑल। जैसे तुम देख रहे हो यार, रेलवे ग्रुप डी एग्ज़ाम डेट ट्रेंड कर रहा है। दैट्स ग्रेट, दिस इज़ समथिंग व्हाट आई एम एक्सपेक्टिंग फ्रॉम यू वंडरफुल गाइस। लेकिन यार यहाँ पे मुझे एक चीज़ और भी कहना है कि आरआरसी ग्रुप डी मॉडिफिकेशन लिंक के लिए भी प्लीज़ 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 सबसे रिक्वेस्ट है, सभी भाइयों से रिक्वेस्ट है यार। हमने भी तैयारी की, टाइम दिया, तो यार ये मत सोचो यार कि तुम सिर्फ एग्ज़ाम दे दो और मतलब हम एग्ज़ाम देने, हमने भी फॉर्म भरा, सही से फॉर्म भरा, पैसे हमारे भी लगे हैं यार। सो प्लीज़ सभी सपोर्ट करें यार प्लीज़। जो भी जिसका भी फॉर्म रिजेक्ट होगा, मॉडिफिकेशन लिंक के लिए भी ट्वीट करो यार, सभी से रिक्वेस्ट है। क्योंकि यार जब किसी चीज़ में तुम टाइम देते हो, उसकी प्रिपरेशन भी करते हो और फिर एग्ज़ाम ना देने मिले तो बहुत ही पेन होता है, जिसको जो मैं समझ सकता हूँ और 4.5 लाख और भी लोग समझ सकते हैं। आई थिंक सो, राइट। सो गाइज, ट्रेंड कर रहा है, इट्स ए ग्रेट थिंग, इट इज़ अ ग्रेट थिंग। और सबको यार इस पर सपोर्ट करना चाहिए या होगा, चाहिए भी नहीं, करना होगा ही होगा, राइट। सो गाइज प्लीज़ आरआरसी ग्रुप डी मॉडिफिकेशन लिंक को लेके भी प्लीज़ ये करो, एक इसी में सपोर्ट करना है यार, इसी में। जैसे ठीक है, यहाँ पे जैसे आरआरसी ग्रुप डी मॉडिफिकेशन लिंक प्लीज़, ठीक है, ट्वीट कर दो यार, सिंपल है ना। सो गाइज प्लीज़, ग्रुप डी मॉडिफिकेशन लिंक इज़ इक्वली इम्पॉर्टेंट एज लाइक एग्ज़ाम डेट, राइट। सो गाइज़ प्लीज़ ट्वीट करो, जिससे कि हमें भी मॉडिफिकेशन लिंक मिले और हम एग्ज़ाम देने के लिए सक्षम हो पाए, राइट। जैसे देख सकते हो यार, एक प्रॉपर फॉर्मेट पे मैंने इस ट्वीट किया है। प्लीज़ प्रोवाइड मॉडिफिकेशन लिंक फॉर आरआरसी ग्रुप डी 2021 स्टूडेंट्स आर इन डिप्रेशन एंड डूइंग रियली, बहुत सारे बंदे सुसाइड किए हैं ड्यू टू मॉडिफिकेशन लिंक। बिकॉज ऑफ दिस सर, काइंडली प्रोवाइड मॉडिफिकेशन एज सुन एज पॉसिबल। सो प्लीज़ गाइज सपोर्ट करो यार, सपोर्ट इज़ मैटर यार, इट डज़ मैटर यार, इट डज़ मैटर। प्लीज़ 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 सभी भाइयों से रिक्वेस्ट है कि यार प्लीज़ ट्वीट करो। काफ़ी ट्वीट्स हो रहे हैं, इट्स अ वेरी गुड थिंग। जैसे देखो, 2 बंदों ने ट्वीट किया है। सो यार ट्वीट करना चाहिए यार, एक सही चीज़ मैं बता रहा हूँ, एक सही चीज़ के लिए मैं तुम सभी से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। सो प्लीज़ डू tweet and support for RRC group D modification link, right? So यार 2-2.5 साल में तो यार तुम बाप बन ही जाते हो और माँ बन जाते हो यार। तो यार यहाँ पे एक एग्ज़ाम नहीं हो पा रहा है। सो एक बहुत ही चिंता का विषय है और बहुत सारा फ्रस्ट्रेशन और फ्रस्ट्रेशन तो आना जरूर होगा ही है कि आज के टाइम पे देख रहे हो, सरसों का तेल 200 रुपीज़ लीटर, मतलब 1 लीटर खरीदने के लिए तुम्हें 200 रुपये देने होंगे। आर यू इमेजिंग? हमें इससे 1 साल पहले 90-80-90-100 तक चलते थे यार। 200 रुपये जस्ट फॉर द 1 लीटर इज़ ह्यूज, इट्स ह्यूज। So guys, do become the part of it and do mail as many times as possible, right? देखो यार, बंदे सपोर्ट कर रहे हैं क्योंकि यार सभी को पता है कि इट इज़ इम्पॉर्टेंट यार, इट इज़ इम्पॉर्टेंट। इसके बिना यार रेलवे में एक तो यार इतना पढ़ने के बाद और टाइम देने के बाद भी एग्ज़ाम क्यों नहीं देने को मिलेगा यार? क्या गलती कर दी हमने ऐसा? इट डज़ मैटर गाइस। सो प्लीज़ मॉडिफिकेशन लिंक के लिए भी सपोर्ट करो, है ना। देख सकते हो काफ़ी ट्वीट्स हो रहे हैं। नंबर 1 ऐसे ही ट्रेंड नहीं करता यार, काफ़ी ट्वीट्स एक बार एक साथ मिलकर जब होता है तो ट्रेंड करता है ना। सो ऐसे ही पता है, बहुत सारे लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हैं। दे आर डूइंग समथिंग एल्स, दे आर यूजिंग some other hashtag as like
ये जो अरे यार, तो ये जो जैसे आरआरसी ग्रुप डी मॉडिफिकेशन लिंक के लिए जो मैंने चलाया था, मैंने मतलब यार बेसिकली मैंने ये हैशटैग स्टार्ट किया था, ये अभी भी चल रहा है। तो यहाँ पे भी बंदे ट्वीट कर रहे हैं, इज़ अ वेरी गुड थिंग। यहाँ पे भी ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट होने चाहिए, तभी इसको भी ट्रेंड पे लाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। देन ओनली वी कैन एक्सपेक्ट कि वी कैन गेट मॉडिफिकेशन लिंक, राइट? So guys, please, I'm just requesting to you, just do whatever the thing possible for you to treat। थोड़ा सा टाइम तो निकालना ही पड़ेगा यार, ऑलरेडी तुम बहुत पढ़ चुके हो यार, डोंट वरी अबाउट इट, राइट? यहाँ पे जब तक एग्ज़ाम डेट ही ना तुम्हें मिले तो तुम, या तो तुम एकदम इतना जाहिल हो कि तुमको इतना 2 साल से पढ़ समझ ही नहीं आ रहा, इतना तो जाहिल नहीं हो। ट्विटर यूज़ कर रहा मतलब यू आर उतना भी ये नहीं है। तो प्लीज़ गाइज ट्वीट करो, सपोर्ट करो और ट्रेंड करो, जिससे कि हमें भी मॉडिफिकेशन मिले और हम लिंक मिले और हम भी एग्ज़ाम दे पाएँ, राइट? So guys, this is me signing off from this video. Have a great day.